नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल विशाल टेक्नो गाइड में। तो दोस्तों यहाँ पे हम आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो आप क्या है आपको तो इसमें मालूम ही होगा क्योंकि टाइटल में पहले से पता है। तो यहाँ पे है एक वायरलेस माउस जो कि इसका रेट आप देख लीजिए। यहाँ पे मैंने मंगाया था, देख लीजिए इस जगह पे लिखा हुआ है रेट 225 रुपये प्रीपेड ईबे से मैंने मंगाया है। शिपिंग फ्री है, मतलब कि इसमें आपको एक्स्ट्रा शिपिंग के लिए कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। तो अब हम इसे चलिए ओपन कर लेते हैं। टेराबाइट, ठीक है फ्रेंड्स। माउस का साइज भी अच्छा है और पैकिंग बहुत अच्छा है। तो स्पेसिफिकेशन अगर देखेंगे तो टेराबाइट है। स्पेसिफिकेशन 2.4 गीगाहर्ट्ज वायरलेस माउस है। ये ऑप्टिकल टेक्नोलॉजी है। नैनो रिसीवर हिडन इन द माउस बटन के नीचे में ही ये रिसीवर इसका हिडन है। बिल्ट इन एनर्जी सेविंग सिस्टम, इंटेलिजेंट एंड एग्रोनॉमिक डिज़ाइन, ये सब वगैरह सब लिखा हुआ। वायरलेस 2.5 नैनो रिसीवर ये सब लिखा हुआ है। बारकोड आप स्कैन करके कुछ जान सकते हैं इसके बारे में। तो अब चलिए इसे खोल के देखते हैं कि जैसे खुलता है, ठीक है। तो ये इसे खुलेगा, इधर में एक सील है, ठीक है। इस सील को खोलना पड़ेगा। सील खुल गया। इस तरफ में भी है 2 सील लगा हुआ है। मैं आपको यहाँ पे चेक करके दिखाऊंगा इसे, ठीक है। देख लेंगे तो क्या है, फिर इसमें पता चल जाएगा। और क्या मिला है भाई, खुला। तो ये निकल गया माउस इसके अंदर से। इसके अंदर में क्या है, अच्छा किया है रखने के लिए। और किसी कहाँ गया, यूएसबी नहीं दिख रहा है, बैटरी भी नहीं है। ये है इसके अंदर में इसका रिसीवर, जो कि इसको यहाँ पे हम लोग बात जब आपको यूज नहीं, हाँ ये लग गया यहाँ पे। जब आपको यूज नहीं करना है तो बैटरी लगा के इसको यहाँ पे रख सकते हैं। और बैटरी भी अच्छा आपका पेंसिल बैटरी यहाँ पे लगेगा। ये जिसका होगा 1.5 वोल्ट का पेंसिल बैटरी लगेगा। और तो ये तो अच्छा है। मैं बैटरी इसमें लगा देता हूँ फिलहाल। तो इसमें कंपनी वाले ने बैटरी दिया नहीं है। मैं भी बैटरी लगाऊंगा इसके, उसके बाद आपको चला के दिखाऊंगा कि ये कैसे काम करता है, ठीक है। हो गया, बैटरी लग गया। इसको ढक्कन को बंद कर देते हैं। हो गया। अब इसे लगाते हैं लैपटॉप पे। इसको रखते हैं साइड में, लैपटॉप चालू करते हैं, ये देखते हैं ये कैसे चलने वाला है। यह है इसका यूएसबी, जो कि हम लगा देते हैं इसको यूएसबी साइड पे। चलिए लग गया, देखते हैं आगे। यहाँ पर कुछ बटन तो वैसे दिया गया नहीं है, डायरेक्ट है। यहाँ पे देखिए माउस पे लाइट चल रहा है, दिख रहा है आपको, लाइट जल रहा है यहाँ पर। तो अब ये काम कर रहा है, हम देखते हैं। चलिए देखते हैं काम कर रहा है कैसे, ठीक है। काम कर रहा है, मतलब सही सही काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये माउस बहुत अच्छा है, आप चाहे तो ले सकते हैं। 2.5 गीगाहर्ट्ज का, जैसे मैंने पहले 2.4 गीगाहर्ट्ज का ये माउस है। अच्छी खासी फ्रिक्वेंसी, रेंज भी अच्छा है। तो आप इसे चाहे तो परचेज कर सकते हैं। परचेज लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, नीचे होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। तो फ्रेंड्स थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।